नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं हूं आपका अपना सेठ सफ़र रॉयल से। तो मैं आज एक ब्लॉग करने जा रहा हूं बुलेट वर्सेस स्प्लेंडर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये अपनी ओल्ड बुलेट है, इसके बाद ये स्प्लेंडर अपनी ओल्ड है। स्प्लेंडर में जॉर्ज लगाया गया है, पुराना वाला 1984 मॉडल वो है, 1980 मॉडल है बुलेट, है ना। तो स्प्लेंडर में मॉडिफिकेशन कराई गई है, एग्जॉर्ज लगवाया गया है बुलेट क्लासिक का साले का खोपड़ी तोड़ साले 350 का। और इसमें अपना जो नॉर्मल बुलेट स्टैंडर्ड में आता है साइलेंसर वही है। तो आज साउंड करते हैं दोनों का चेक और देखते हैं दोनों में कैसी आवाज़ आती है। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। ये सारे दर्शक आप इनको कह सकते हैं, सब आए हैं देखने, बहुत काफ़ी एक्साइटमेंट में है। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। आप लोग कौन सी गाड़ी के सपोर्ट में हो? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। बुलेट के सपोर्ट वाले सब हैं, स्प्लेंडर वर्सेस बुलेट। चलिए देखते हैं कि आगे का कैसी आती है दोनों की आवाज़, साइलेंसर चेंज होने पे स्प्लेंडर के और बुलेट की आवाज़ पे। तो पहले हम गोलू भाई की ये स्प्लेंडर है, ये स्टार्ट करते हैं, इसकी आवाज़ आपको सुनाते हैं कि एक जॉर्ज पे कैसी आती है। तो ये थी स्प्लेंडर की आवाज़ आपने सुनी। अब आपको मैं बुलेट की अपने साउंड सुनाता हूँ कि कैसी है बुलेट का साउंड, है ना। तो चलिए बुलेट का साउंड सुनाते हैं अब आपको। रुको जरा, सब्र करो। तो आपने देखा दोनों गाड़ियों का साउंड, है ना। तो ये स्प्लेंडर में अलग से एक्सेसरीज के तौर पे क्लासिक अपने यहाँ एक है बुलेट, तो उसका ये गोलू ने मॉडिफिकेशन कराया है अपने इसमें स्प्लेंडर में। तो ये आप जब ऐसा लगवाएंगे तो आवाज़ आपकी भड़बड़ाहट वाली आने लगती है ना। और इसमें ये जो है वो नॉर्मल अपना इंजेक्शन ढोलक वाला लगा है। तो यही है दोनों गाड़ियों की आवाज़, समझ रहे हो आप। यही है। जब आप एग्जॉस्ट लगवाते हैं तो स्प्लेंडर की आवाज़ कैसे चेंज हो जाती है, बुलेट की नॉर्मल आवाज़ कैसी रहती है ना। तो इसी के साथ मैंने सोचा आपको दोनों की आवाज़ सुना दूं, दिखा दूं आपको कैसी आवाज़ आती है दोनों गाड़ियों में साउंड या मॉडिफिकेशन कराने के बाद। मैंने फ़िलहाल अपने में कोई मॉडिफिकेशन खास कराया नहीं है, नॉर्मल अपना साइलेंसर जो है वही है। तो यही था एक बुलेट वर्सेस स्प्लेंडर का वीडियो। तो इसी के साथ आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और जुड़े रहें सफ़र रॉयल के साथ। आपकी ज़िंदगी का भी सफ़र रॉयल रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद।